नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं पीएम ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 9। आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट, और ये हमारा लाइव फोन इन सेशन है। वी आर गोइंग टू लर्न मोर अबाउट सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट पे हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अगर आप वो सेशन देखना चाहते हैं तो आपको एक्सप्लोर करना होगा हमारा यूट्यूब चैनल, दैट इज NCERTA ऑफिशियल। और आपको सभी को बता दूं कि आज के इस सेशन में हम बात करेंगे साइंस के 9th स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए। टॉपिक आपको बता दिया गया है, इट्स टाइम फॉर अस टू मीट आवर एक्सपर्ट। आप चाहिए उनसे मुलाकात करते हैं। आप हैं डॉक्टर प्रियंका वार्ष्णेय, आप असिस्टेंट प्रोफेसर लेडी एविंग कॉलेज यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्ते रेणु जी, कैसी हैं आप? मैं अच्छी हूँ और आशा करती हूँ आप भी अच्छी होंगी। बिल्कुल ठीक हूँ, और हमारे सभी व्यूवर्स और लर्नर्स भी अच्छे होंगे। और डियर लर्नर्स, एज यू नो दिस इज आर लाइव फोन इन सेशन, सो यू हैव टू पार्टिसिपेट इन दिस सेशन विद योर क्वेरीज एंड क्वेश्चंस। आप हमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप हमें डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं हमारे फोन कॉल के माध्यम से। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो आपको इस वक्त अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर नजर आ रहा है, और अगर आपकी क्वेरी डिस्क्रिप्टिव है तो आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है dth.class9@cit.nic.in। इन तरीकों से आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी सभी क्वेरीज और अपने सभी सवाल आप हमारे विशेषज्ञ तक पहुंचा सकते हैं। तो सर मैम, बाय द टाइम हमारे लर्नर्स हमसे जुड़ते हैं, हम आपकी तरफ रुख करते हैं। वी विल स्टार्ट विद द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ पार्ट फर्स्ट। जो हमने पार्ट फर्स्ट किया था सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस, तो उसके बारे में हम आपसे ब्रीफ नॉलेज लेना चाहेंगे। सो मैम, आई वुड लाइक टू स्टार्ट माय डिस्कशन बाय टेलिंग यू व्हाट वी हैव डन इन द I think there is some technical glitch. We can correct it. Yeah. So in the meantime, orally, I'll telling you about what we have done in the previous session. So we had this session, Cell Structure and Function, Part 1, on 6th of May 2022. Okay. And there I had discussed about the concept of cell. I had also talked about how the cell was discovered. And in that discourse, I had talked about how different scientists like Robert Hooke, Virchow, Schleiden and Schwann, they had contributed in the discussion of concept of cell and how they described the cell. So I had also talked about the entire journey of discovery of cell and its various components, and after that I had talked about the concept of plasma membrane, and therein I had highlighted what is diffusion and how osmosis is a kind of a diffusion. Okay. And there I had talked about the concept of osmosis and the osmosis taking place in the cell in context of hypertonic, hypotonic and isotonic solutions. So that was all we had done in the previous session, and in today's session I will be taking the discourse further, and I will be talking about the other aspects. Okay. So, I think we should resume now. Yes, ma'am. So, as students can see that we had talked about all these aspects which I just explained. And this is something that I am going to talk about today. So, today I will be talking about the concept of plasma membrane. What is plasma membrane in a cell? I will be talking about cell wall, plasmolysis. I will be talking about nucleus and the difference between prokaryotic and eukaryotic cell. And then I will be talking about different cell components which are there in the cell, like cytoplasm, endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome, mitochondria, plastid and vacuole. So basically, ma'am, today I'll be talking about the structural aspect of the cell, what all things are there in the cell. Ma'am, jaise aapne kaha ki structure, cell ke structure pe hum baat karenge, why it's so important to know about the cell structure, ma'am? It's a very relevant question, ma'am, because many times it comes in the mind of students also that, you know, if we are studying something, why are we studying that? So I would like to say that this is very important to know about the structural components of the cell, because as we know, the cell is very important in our body. Our body is made up of cell. So the basic unit of life is cell. So when we say that basic unit of life is cell, then it is very important to know how cell is functioning. What is it there inside the cell which is making it function? How the life is there in the unicellular organism also, they are working perfectly like amoeba and all. And how the life is there in the multicellular complex organisms like us, homo sapiens, human beings. So what is there inside the cell which is making it do? So that's why this is very important to know that what are the structural components inside the cell and what exactly is their function. Means kaun kaun si cheeze hain jo koshika ke andar hain aur unke kya kya kaam hain, taki hum ye jaan पाएं कि एक्चुअली में हमारा पूरा जो बायोलॉजिकल सिस्टम है वो काम कैसे करता है। ये इसका पूरा एक, मैं कह सकती हूँ, उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव है। ठीक है मैम, बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया। अब हम पीपीटी की तरफ चलते हैं और हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि इस सेशन को हम शुरू करते हैं। मैम थैंक यू, थैंक्स अ लॉट। सो डियर स्टूडेंट्स, एज वी हैव ट्राइड टू गिव यू ओवरव्यू ऑफ व्हाट वी हैव डन एंड व्हाट इज द पर्पस ऑब्जेक्टिव, थैंक्स टू रेणु जी, वी हैव ऑलरेडी नोन दैट व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस सेशन। सो लेट्स मूव अहेड विदाउट वेस्टिंग द टाइम।
So first of all, students, I want you to see this diagram. Okay, we have seen this diagram in previous class also, but let's start it. What is this? This is plant cell and animal cell. So we can see here that there are the complex structures of plant cells, जिसको हम हिंदी में कहते हैं मैम पादप कोशिका, और ये है दूसरी एनिमल सेल. तो ये दोनों जो हैं इनमें कुछ डिफरेंसेस भी होते हैं और कुछ सिमिलैरिटी भी होती है. जैसे अगर हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात करें स्टूडेंट्स, तो वो दोनों में होता है. न्यूक्लियस भी दोनों में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी दोनों में होता है, राइबोसोम भी दोनों में होता है. लेकिन कुछ चीजें हैं जो सिर्फ प्लांट सेल में होंगी या कुछ अलग तरह की होंगी, जैसे कि सेल वॉल है. तो सेल वॉल प्लांट सेल में तो होती है लेकिन वो एनिमल सेल में नहीं होती है. ऐसे ही अगर हम वैक्यूल्स की बात करें तो वैक्यूल काफी बड़ी होती है प्लांट सेल्स में, और एनिमल सेल में जो होती हैं वो थोड़ी सी छोटी होती है, और उनका पर्पस भी थोड़ा अलग अलग होता है. इसके साथ ही हम देखें क्लोरोप्लास्ट, तो वो प्लांट सेल में होता है लेकिन एनिमल सेल में नहीं होता है. तो इसीलिए मैं स्टूडेंट से कहूंगी कि स्टूडेंट्स, आप जो प्लांट सेल और एनिमल सेल हैं, यूकैरियोटिक एज वेल एज प्रोकैरियोटिक भी हमें देखना पड़ेगा. तो प्रोकैरियोटिक तो बैक्टीरिया में मैम होता है, और यूकैरियोटिक में जब हम बात करते हैं तो हम प्लांट सेल की, एनिमल सेल की, फंगस सेल की, जो भी हमारे किंगडम्स हैं, जो हमारे यूकैरियोटिक सेल्स जिसमें होती हैं, उनकी बात करते हैं. तो उनको ध्यान से देखिए आप, तब आप समझ पाएंगे कि कौन कौन से सेल ऑर्गेनेल्स हैं जो उनमें होते हैं. और जैसे ही हम धीरे धीरे बढ़ेंगे इस चर्चा में आगे, वो ये भी जान पाएंगे कि इनके क्या कार्य हैं. तो इसमें सबसे पहले स्टूडेंट्स, अगर हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन को देखें, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक इसको इस तरह से समझ सकते हैं मैम, ये एक ना एक फ्लेक्सिबल झिल्ली की तरह होती है. और इसका काम होता है कि जो भी हमारी कोशिका है, जो सेल है, उसके अंदर जो भी चीजें हैं उनको बांध के रखना एक जगह, उनको कवर करना. जैसे हम कहते हैं ना कि कुछ बाउंड्री होनी चाहिए, नहीं तो अदरवाइज अगर हम देखें तो फ्लूइड कंपोनेंट है सेल ऑर्गेनेल से, वो सारे स्पिल ओवर हो जाएंगे. तो सेल ऑर्गेनेल का मेन काम तो होता है एक स्ट्रक्चरल शेप देना सेल को, और उसके अलावा बहुत सारे काम होते हैं. जैसे गैस होती है, उनका आवागमन होता है, आना जाना होता है उसके थ्रू, या फिर वाटर है, उसका आना जाना होता है. बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, उनका भी आना जाना होता है सेल के. तो इसीलिए सेल मेम्ब्रेन बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है. ये प्रोटीन और लिपिड से मिलकर स्टूडेंट्स बनी हुई होती है, और ये सिलेक्टिवली परमिएबल होती है. मतलब कुछ मॉलिक्यूल्स को ये अलाउ करती है अंदर और बाहर जाना, लेकिन कुछ को नहीं करती है. इसीलिए हम कहते हैं कि सिलेक्टिवली परमिएबल है. ओके. और इसमें हम एक चीज ये भी समझ सकते हैं मैम, कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कि अमीबा है. तो अमीबा यूनिसेलुलर होता है, तो इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये रोल भी करती है कि अगर अमीबा को खाना लेना है बाहर से, तो कोई भी अगर फूड पार्टिकल है उसको वो एंडोसाइटोसिस के थ्रू कंज्यूम कर लेता है. तो उसकी सेल मेम्ब्रेन जो होती है वो एक कर्व बना लेती है, और फूड उसके बीच में ट्रैप हो जाता है, एंड देन थ्रू दैट सेल मेम्ब्रेन इट गोज इनसाइड, एंड दिस प्रोसेस इज नोन एज एंडोसाइटोसिस. तो इस तरह से भी हम देखते हैं कि सेल मेम्ब्रेन के काफी रोल होते हैं. इसके अलावा स्टूडेंट्स, जब हम आगे बढ़ते हैं, तो जैसे मैंने अभी बताया कि प्लांट सेल्स हैं, इनफैक्ट बैक्टीरिया जो है और जो फंगस है उनमें सेल वॉल्स भी होती हैं. तो सेल वॉल जो होती है, इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि ये एक रिजिडिटी देती है, एक स्ट्रक्चर देती है, एक शेप देती है. मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो दे रही थी, लेकिन वो बहुत फ्लेक्सिबल होती है. तो अगर बाहर का वियर एंड टीयर, अगर सेल एक ऐसे एनवायरमेंट में एग्जिस्ट कर रही है जहां पे लेट्स से बहुत सारा वाटर है, या एक ऐसे एनवायरमेंट में एग्जिस्ट कर रही है जहां पे पानी बहुत कम है, मतलब हार्श कंडीशंस हम कह सकते हैं, नॉट सो नॉर्मल कंडीशंस, तो वहां पे सेल के एग्जिस्टेंस को सेल वॉल काफी हद तक प्रोटेक्ट करता है. तो सेल वॉल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है. इनफैक्ट हम देख सकते हैं जो प्लांट्स होते हैं उनकी जो सेल होती है, अब हम बार्क को अगर देखें तो वो इसीलिए हार्ड होती है कहीं ना कहीं. तो ऐसे हमें बहुत सारे एग्जांपल्स मिलेंगे. तो सेल वॉल बहुत इंपॉर्टेंट है. ये सेल्युलोज से मिलकर बनी होती है, जो एक तरह का कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, मैं कहूंगी सेल्युलोज, प्लांट सेल की स्पेसिफिकली बात करें तो. और ये स्ट्रक्चरल शेप देता है सेल को. ओके. अब एक इंपॉर्टेंट स्टूडेंट चीज है जो आप लोग पढ़ेंगे अपनी इनकी 9th क्लास में होता है मैम, जिसको हम प्लाज्मोलिसिस कहते हैं. तो प्लाज्मोलिसिस ये होता है कि जैसे मैं अभी आपको बता रही थी कि अगर कोई सेल है उसको अगर हम एक ऐसे सोल्यूशन में रख देते हैं जहां पे वाटर कंपोनेंट ज्यादा है, सॉल्वेंट ज्यादा है, सॉल्यूट कम है, वाटर कंपोनेंट ज्यादा है, तो क्या होता है कि वाटर अंदर चला जाता है. लेकिन अगर हम एक ऐसे सोल्यूशन में रखें जहां पे वाटर कम है, ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, तो क्या होता है कि वाटर बाहर चला जाता है सेल के. तो जब बाहर जाता है तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जितना भी कंपोनेंट है वो श्रिंक हो जाता है, क्योंकि वाटर बाहर चला गया, श्रिंक हो जाता है. सो श्रिंकेज ऑफ दिस सेल कंटेंट अवे फ्रॉम द सेल इनसाइड इज नोन एज प्लाज्मोलिसिस. स्टूडेंट्स कैन सी द डायग्राम ऑल्सो. इन दैट डायग्राम स्टूडेंट्स यू विल सी हाउ लेफ्ट साइड ऑफ द सेल इज शोइंग द इक्वल आई विल से इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस एंड एवरीथिंग. बट वेन यू गो टू द राइट साइड यू विल सी द सेल कॉम्पोनेंट द प्रोटोप्लाज्म साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस विच टूगेदर मेक्स द प्रोटोप्लाज्म हैज श्रंकन, इट हैज गॉन अवे फ्रॉम द वॉल. सो दिस प्रोसेस इज नोन एज प्लाज्मोलिसिस. Now let's move to the other component, other important component of the cell, जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं मैम. तो अब मैं न्यूक्लियस के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगी. जी,
मैम, जैसे आपने न्यूक्लियस के बारे में बताना भी शुरू नहीं किया है, पर हम जानने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे एक बात मैं आपसे जानना चाहूंगी, न्यूक्लियस को सेल का ब्रेन भी कहा जाता है, तो आप उसके बारे में भी बताइए कि ऐसा क्यों कहा जाता है मैम? आपने आई थिंक कहीं ना कहीं से सुना ही होगा right. क्योंकि ये बहुत कॉमनली सेइंग है. इनफैक्ट टू डिस्कस विद यू टुडे व्हेन आई वाज डिस्कसिंग फ्यू थिंग्स विद माय सन, ही आल्सो टोल्ड मी दिस दैट मामा न्यूक्लियस इज द ब्रेन ऑफ सेल. सो देन आई रियलाइज कि ये जो कॉमन हमारे सेंटेंसेस होते हैं, वर्ड्स होते हैं, स्टूडेंट्स में काफी फेमस होते हैं और ये बहुत जरूरी है कि हम ये जाने कि इनके पीछे रीजन क्या है. तो जैसे अगर हम मैम इसको इस तरह से समझे कि कोई सेल है और उसके अंदर न्यूक्लियस है, अगर हम उसको एनालॉगी ड्रॉ कर रहे हैं कि वो उस सेल का न्यूक्लियस जो है वो उसका ब्रेन है, तो इसका मतलब ये है कि वी विल हैव टू ड्रॉ एन एनालॉगी इन कंपैरिजन टू अवर ब्रेन आल्सो. फॉर एग्जांपल इन अवर बॉडी वी से द ब्रेन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन ऑफ द बॉडी. व्हाई? बिकॉज इट regulates so many things. It controls us, it directs, like, you know, for example, if I'm talking, I'm moving my hands and I'm saying and speaking and the information which is there in my mind, it is coming out the way I want to do it. This is all controlled by the brain only. So that's why brain is the master of our body. Similarly, when we go inside the cell, nucleus is the master of the cell. Nucleus directs so many things. For example, if cell has to divide, two cells have to be formed from one cell. Who is saying that? Nucleus is giving the direction. Okay. In fact, so many chemicals, so many processes, so many aspects are there which are controlled by the cell. Sorry, nucleus. So that's why we say that nucleus is the brain of the cell. Okay, fine, ma'am. So, ma'am, now I would like to discuss with students about the concept of nucleus. So, in this, it is very simple, students. For example, if you have some, you know, microscope in your lab, that is something which is important because these are the micro organelles. So, naked eye se to inko dekhna thoda sa mushkil rehta hai. Lekin agar hum nucleus ko dekhna chahte hain, to pichle session mein maine students ke saath ye discuss kiya tha ki kaise hum onion peel se ek slide bana sakte hain aur usko dekh sakte hain. To agar isme bhi hum dekhen, to hum isko animal cells mein bhi is tarah se kar sakte hain ki jaise ye hamare चीक्स हैं, तो यहाँ से अगर हम एक ग्लास स्लाइड लेते हैं, सैनिटाइज क्लीन ग्लास स्लाइड्स लेते हैं और उसके ऊपर थोड़ा सा वाटर रख देते हैं, और वाटर रखने के बाद में हम जैसे आइसक्रीम स्टिक्स होती हैं, तो आइसक्रीम स्टिक को लेके हम अंदर से यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रैच करते हैं, जैसे अपना क्लीन हैंड से इसको हम अगर ऐसे करें और स्क्रैच करें अंदर से, तो स्क्रैच करने के बाद क्या होता है कि कुछ सेल्स आ जाती हैं उस आइसक्रीम स्टिक पे, उसको हम उसमें ग्लास स्लाइड पे रख सकते हैं और उस पे थोड़ा सा हम लेट से मिथिलीन ब्लू एक डाई होती है उससे हम उसको स्टेन कर सकते हैं. उसके बाद कवर स्लिप से उसको अच्छे से कवर कर दें ताकि उसमें बबल्स ना आए और वो सेट हो जाए. उसके बाद अगर हम उसे माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो हमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देता है जो कि मैंने यहाँ डायग्राम में दिखाने की कोशिश करी है. तो यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं कि कुछ सेल्स हैं और उनके बीच में एक डार्कली स्पॉटेड पॉइंट हमें दिखाई दे रहा है, एक छोटा सा स्फीयर दिखाई दे रहा है हमें. तो डिफरेंशियल स्टेनिंग हुई है. अगर हम मिथिलीन ब्लू से कर रहे हैं इसको, तो हम देख रहे हैं कि उसका जो साइटोप्लाज्म वाला पार्ट है वो कम स्टेन हुआ है और जो न्यूक्लियस है वो ज्यादा स्टेन हुआ है. तो इस तरह से हम न्यूक्लियस को देख सकते हैं माइक्रोस्कोप में. इसके अलावा अगर हम न्यूक्लियस की पोजीशन को समझना चाहें स्टूडेंट्स, तो हम ऐसे समझ सकते हैं कि अगर हम एक सेल को देखते हैं माइक्रोस्कोप में, या सेल की अगर हम एग्जिस्टेंस की बात करें, उसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं और न्यूक्लियस काफी इंपॉर्टेंट होता है और वो सेंटर में होता है इसके. फिर न्यूक्लियस को अगर हम आइसोलेशन में देखते हैं रेणु जी, तो वहां हमें पता लगता है कि न्यूक्लियस के अंदर बहुत सारे पार्ट्स होते हैं. जैसे ये एक डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, इसमें आउटर लेयर जो होती है, इनर लेयर होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पोरस होती है. ऐसे इसमें सेंट्रल पोर्शन जो होता है उसको हम न्यूक्लियोलस कहते हैं. इसमें भी जैसे साइटोप्लाज्म बाहर होता है, इसमें भी जो फ्लूइड होता है न्यूक्लियस के अंदर उसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होती है वो होती है क्रोमोसोम्स. तो अगर इस डायग्राम में भी स्टूडेंट्स को मैंने दिखाने की कोशिश करी है कि न्यूक्लियस के अंदर हम क्रोमोसोम्स देख सकते हैं, और जब क्रोमोसोम्स को हम एलाइनमेंट करके देखते हैं तो हमें डीएनए दिखाई देता है. तो इसीलिए अभी जो हम बात कर रहे थे कि हम न्यूक्लियस को क्यों ब्रेन कहते हैं सेल का, क्योंकि डीएनए इज समथिंग विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर पासिंग ऑन द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन, और एट अ माइक्रो लेवल इफ यू वॉन्ट टू सी इट इज द पासिंग ऑन द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम वन सेल टू अनदर सेल. So DNA is there inside the nucleus, which is helping not only passing on the information, and it leads to the protein synthesis and, you know, so many mechanisms, chemical production and other things. So that's why it is very important that nucleus should be understood in detail. So when we go for nucleus, we see, ma'am, as students can see in the diagram, that this is a double layered structure. There is external layer, there is internal layer, and on external layer we can see some pores are there.
So these pores are something which are helping in the passing on the things from inside to outside and outside to inside. For example, if some chemical has been produced, it has to go from inside the nucleus to the outside in the cytoplasm. It will use the pore. Similarly, some product is there outside in the cytoplasm and it has to go inside the nucleus, it will go through the pore only. So that is why it helps in the transmission and crossing over of subjects, like, you know, going the objects outside from cytoplasm to the nucleus and from nucleus to the cytoplasm. Apart from that, as I just explained, we can see in this diagram, nucleolus is there, chromatin is there, nucleoplasm, ribosome, so many things are there. Now, this is again, students, if we see, one thing that I would like to make students understand is that, many times there is a confusion between the chromosome, chromatin and the DNA. So these are related. How it is related? Like in human beings, we say we have 23 pairs of chromosomes. We have total 46 chromosomes. These are 23 pairs. So chromosomes are condensed structure. For example, we have some long thread and I just, you know, roll it like this, like a spring, then it becomes very compact. Right. Then it can be said that this is like chromosome. Okay. But if you stretch it again, then it becomes a long thread-like structure, which is known as chromatin. So chromatins are long thread-like structures, while the chromosomes are the compact form of the chromatins. Okay. And chromosomes are usually visible at the time of cell division. So when cell is about to divide, jab cell ka, yani ki koshika ka, vibhajan hone wala hota hai, to us samay hume chromosomes dikhai dete hain. Otherwise, jo chromosomes hote hain, wo chromatin ki form mein, long long thread ki form mein, nucleus mein inside rehte hain, uske andar hi rehte hain. Ab agar hum chromatin ki baat karein, to jab chromatin ko aap andar study karenge, to ye samajh mein aata hai ki us chromatin mein protein bhi hoti hai aur DNA bhi hota hai. To DNA hota hai aur histone protein hoti hai, jo uske aas paas hoti hai. Aur long stretch of DNA jaise hote hain, jo ki hamari particular units hoti hain, unko hum gene kehte hain, jo ki hamare passing on of information, yani ki information ko ek generation se dusri generation mein, ek cell se dusri cell mein pass on karne ke liye kaam karte hain. To genes वो यूनिट होती है, वो सेगमेंट ऑफ डीएनए होता है. तो इस तरह से क्रोमोसोम, क्रोमेटिन, डीएनए एंड जीन्स, ये हमें समझने की जरूरत है कि इनके क्या रिलेशनशिप है. राइट. इसमें अगर हम रोल की बात करें, तो मैंने जैसे पहले ही बात करी है कि ये एक सेंट्रल रोल प्ले करता है, जिसकी वजह से सेल डिवाइड होती है और दो में बनती है. इसके अलावा बहुत सारे केमिकल प्रोसेसेस होते हैं सेल में, जिनको न्यूक्लियस डायरेक्ट करता है. अब इसमें मैम एक चीज और इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि न्यूक्लियस का डिस्कशन चल रहा है. देयर आर सर्टेन ऑर्गेनिज्म स्टूडेंट्स, फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया, वेयर वी से दैट दे हैव प्रोकैरियोटिक सेल्स, दे डोंट हैव यूकैरियोटिक सेल्स. व्हाई आर वी कॉलिंग देम प्रोकैरियोटिक? बिकॉज प्रो मींस प्रिलिमिनरी. Okay. And carry on means nucleus. So they have primitive kind of nucleus. And why are we calling it primitive kind of nucleus? Because this nucleus is not surrounded by the nuclear membrane. Nuclear membrane is not there. That's why sometimes we call it nucleoid also. It is not nucleus, it is nucleoid. Because the genetic material, be it DNA or RNA, it is lying in the cytoplasm open. Nuclear membrane is not there. That's why. So this type of cell, which is found in Kingdom Monera bacteria, it is known as prokaryotic cell. Here we can see, students, there is a certain difference between the prokaryotic and eukaryotic cells. Prokaryotic cells are very small in size. Okay. And eukaryotic cells are a little bigger. For example, prokaryotic cells are in the range of between 0 to 5 micrometer. And eukaryotic cells are in between 5 to 100 micrometers. And if we talk about the cell organelles, in prokaryotic cells, membrane-bound cell organelles are not there. For example, mitochondria, chloroplast, these are membrane-bound cell organelles. These are not there. But if we see the eukaryotic cells, there we have membrane bound cell organelles. Apart from that, as I have just mentioned, nucleus is nuclear membrane is not there, nucleoid is there in the bacterial cell or the prokaryotic cell, while in the eukaryotic cell, proper membrane bound nucleus is there, nuclear membrane is there. So that's how the difference is there. Other cell organelles, if we study, there are so many important other cell organelles. For example, endoplasmic reticulum. So how can we understand endoplasmic reticulum? This is basically a kind of, you know, we can say a long, large, big network is there inside the cell, in the cytoplasm. So the center part in this diagram, students can see, the center part is the nucleus. Around nucleus, we can see so many networks are there. You know, these are the cistern states. These are the kind of, we can say, tubules which are there. And they are forming a network. And what is the difference? The difference is that in this diagram, students can see the membrane with the endoplasmic reticulum, which is near the nucleus, it is not having the ribosome.
it is having the ribosome, but the membrane which is outside is not having the ribosome. So that's how the endoplasmic reticulum is of two type. We have endoplasmic reticulum which is known as RER, that is rough endoplasmic reticulum, and we have the endoplasmic reticulum that is SER, that is smooth endoplasmic reticulum. So what is the difference? Why are we calling it rough? We are calling it rough because small granules are there, and these granules are nothing but the ribosomes. So ribosomes are visible on endoplasmic reticulum, that's why we call them rough endoplasmic reticulum. While the endoplasmic reticulum which is not having those dots means they are not having the ribosomes, they are known as smooth endoplasmic reticulum. And there are different functions. For example, a ribosome is there on the endoplasmic reticulum, that it will lead to protein synthesis. Protein is there. And if SER is there, it leads to the production of lipid and fat. So lipid and fat is also required in the body, and protein is also required. Sometimes they are acting like enzymes and hormones also. So endoplasmic reticulum is very important cell organelle because it is leading to the production of enzymes, it is leading to the production of hormones, it is leading to the production of so many types of, you know, proteins. So that's why it is very important. Golgi body is also one of the important cell organelle. It is a kind of, as we can see, this has, you know, a kind of stack. One cisterna is on another. So ye ek stack ki tarah hota hai jisme ki ek cisterna dusre pe, dusra teesre pe, is tarike se arrange rehta hai. Aur main kaam ye hota hai ki endoplasmic reticulum mein agar kuch bhi synthesize hua hai, for example koi protein synthesize hui hai, koi fat lipid synthesize hua hai, to usko wahan pe lana, Golgi body leta hai usko, aur uske baad agar kuch modifications required hai to modification hote hain, aur modification ke baad packaging hoti hai, uski packaging ke baad mein hum keh sakte hain uska manufacturing hoti hai. To sorry, uska disposal hota hai. To wahan pe wo usko करके डिपार्ट कर देते हैं, मतलब दूसरी जगह जहां फाइनली भेजना है वहां भेज देते हैं. तो बेसिकली इसका जो काम है गोल्जी बॉडी का, वो ये है कि जो भी प्रोडक्ट इसके पास आ रहा है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, उसको पहले स्टोर करना, फिर मॉडिफाई करना, और फिर उसके बाद में उसको डिपार्ट करना, पैकेजिंग करना और डिपार्ट करना, ये उसका काम है. यहाँ पे लाइसोसोम, लाइसोसोम भी एक ऐसा सेल ऑर्गेनेल है मैम जिसको, जिसके बारे में बहुत सेइंग है. जैसे अभी आप जैसे आपने अभी न्यूक्लियस का क्वेश्चन पूछा था, इसी तरीके से लाइसोसोम के बारे में भी कहा जाता है कि सुसाइडल बैग है. तो ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि लाइसोसोम एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर है जो साइटोप्लाज्म में होता है, और इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं. तो अगर कोई भी क्लीनिंग की बात करें सेल के अंदर, मान लीजिए बाहर से कोई बैक्टीरिया आ गया, कोई वायरस आ गया, या फिर कोई हमारे जो सेल ऑर्गेनेल्स है वो ही अगर बर्न आउट हो गए हैं, डिसइंटीग्रेट हो गए हैं, तो उनको अगर हमें डाइजेस्ट करना है तो यहाँ पे लाइसोसोम का रोल होता है. तो इसीलिए अगर मान लीजिए कई बार मैकेनिज्म बिगड़ जाए, मेटाबॉलिज्म बिगड़ जाए सेल का, तो उस टाइम पे जो लाइसोसोम होता है वो बस्ट हो जाता है, और उसकी वजह से जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स बाहर आते हैं वो सेल को किल कर देते हैं. तो इस तरह से सुसाइड हो जाती है सेल की, इसीलिए कहा जाता है कि ये सुसाइडल बैग है. तो यहाँ पे मैंने लाइसोसोम के बारे में बताने की कोशिश करी है. लास्ट में एक माइटोकॉन्ड्रिया बताऊंगी क्योंकि मुझे लग रहा है हम टाइम को थोड़ा ध्यान में रखते हुए अगली बार कंटिन्यू करेंगे. तो माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में स्टूडेंट्स में ये बताना चाहूंगी कि इसको पावर हाउस कहते हैं. जैसे अभी हमने दो चीजें देखी कि न्यूक्लियस को ब्रेन कह रहे हैं, और इसी तरीके से हम उसको लाइसोसोम को सुसाइडल बैग कह रहे थे. तो माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस कहा जाता है, मतलब यहाँ से पावर जनरेट होती है. तो अगर हम अपनी बॉडी की बात करें तो हमें अगर कोई भी काम करना है या कोई भी चीज हमें करनी है, उसके लिए एनर्जी चाहिए होती है, और वो एनर्जी माइटोकॉन्ड्रिया में प्रोड्यूस होती है. ये डबल लेयर ऑर्गन है, ऑर्गेनेल है, और इसके अंदर एटीपी प्रोड्यूस होते हैं, इसका अपना डीएनए होता है, इसके अपने राइबोसोम होते हैं. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, और ये हमारे एनर्जी प्रोडक्शन में हमें हेल्प करता है. So, आज का मैम मैंने कोशिश करी थी आज स्टूडेंट्स को जो भी स्ट्रक्चरल पार्ट है, अभी और भी थोड़े रह गए हैं, जैसे कि वैक्यूल के बारे में डिस्कशन रह गया है, क्लोरोप्लास्ट के बारे में रह गया है, क्योंकि सारे को एक साथ करना थोड़ा पॉसिबल नहीं होता, और स्टूडेंट्स के लिए भी मेमोरी पे थोड़ा बर्डन हो सकता है उनके. तो मैं स्टूडेंट्स से ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आज हमने जितने भी सेल ऑर्गेनाइज को समझा है उसको आप जाके दोबारा पढ़िएगा, उनके बारे में दोबारा एक्सप्लोर करिएगा अपनी एनसीईआरटी बुक से भी, और उसके अलावा भी बहुत सारे ऑथेंटिक सोर्सेज हैं जहां से आप पढ़ सकते हैं. और नेक्स्ट सेशन में मैं जो अलग से हमारे सेल ऑर्गेनेल्स रह गए हैं उनके विषय में आपसे चर्चा करूंगी. थैंक यू. डेफिनेटली जो रह गए हैं उनके बारे में बात की जाएगी, लेकिन अगले सेशन में, क्योंकि यहाँ पर हमारे टाइम का थोड़ा लिमिटेशन है, उसको देखते हुए हमें यहाँ पे ये सेशन को वाइंड अप करना होगा. लेकिन हम अपने एक्सपर्ट प्रियंका मैम, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे सभी व्यूवर्स को, लर्नर्स को सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन पार्ट टू पर इतनी अच्छी जानकारी दी. थैंक यू सो वेरी मच. और डियर लर्नर, इट्स टाइम फॉर अस टू यहाँ पे वाइंड अप कर दूं मैं ये सेशन, लेकिन आप बने रहिए पीएम ई विद्या चैनल पर, क्योंकि एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं. ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव फोन इन सेशन के साथ हम हाजिर होंगे, जो है वेबिनार. आप कहीं मैं जाइए, बने रहिए हमारे साथ. नमस्कार.